हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। सो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं फिर से कंपैरिजन वीडियो। एंड आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं दो स्मार्ट वॉच को। एक तरफ है नॉइस का कलरफिट अल्ट्रा 2 एंड दूसरी तरफ है रियलमी का वॉच 2 प्रो। दोनों ही स्मार्ट वॉच अभी काफी ज्यादा डिमांड में है। तो अगर आप कंफ्यूज हैं इन दोनों स्मार्ट वॉच के बीच में कि आपको कौन सा परचेज करना चाहिए, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। साथ में अगर आप इस तरह के अच्छे अच्छे प्रोडक्ट डील्स एंड ऑफर्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में हमें फॉलो कर लीजिए। हम वहां पर आपके लिए हर दिन अच्छे अच्छे प्रोडक्ट डील्स एंड ऑफर्स लाते रहते हैं। सो लेट्स गेट स्ट्रेट टू दी वीडियो। सो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं दोनों स्मार्ट वॉच के लुक्स के ऊपर। तो आप देख सकते हैं दोनों ही स्मार्ट वॉच में स्क्वायर शेप वाला डिस्प्ले आता है। तो लुक ऑलमोस्ट सेम है, आपको देखकर ऐसा नहीं लगेगा कि कोई डिफरेंस है। लेकिन अगर बॉडी मटेरियल की बात की जाए तो नॉइस का कलरफिट अल्ट्रा 2 बना हुआ है स्टेनलेस स्टील से, वहीं रियलमी का वॉच 2 प्रो बना हुआ है प्लास्टिक से। तो जो बिल्ड क्वालिटी है, प्रीमियम फिनिशिंग है, वो आपको नॉइस वाले स्मार्ट वॉच में देखने को मिलेगा, जो रियलमी वाले वॉच में मिसिंग है। सो अब आ जाते हैं इन दोनों स्मार्ट वॉच के डिस्प्ले के ऊपर। तो नॉइस के कलरफिट अल्ट्रा 2 में मिलता है 1.78 इंच का एमोलेड डिस्प्ले। इस चीज को आप ध्यान दीजिएगा, इसमें एमोलेड डिस्प्ले मिल रहा है। एंड जिस प्राइस ब्रैकेट में ये स्मार्ट वॉच आ रहा है उसमें एमोलेड डिस्प्ले मिलना एक बड़ी बात होती है। साथ में एमोलेड डिस्प्ले है तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी मिल जाता है। तो आपको एक बहुत ही अमेजिंग फीलिंग आने वाला है इस स्मार्ट वॉच को यूज करने में। वहीं अगर बात की जाए रियलमी वॉच 2 प्रो की, तो इसमें मिलता है 1.75 इंच का एलसीडी डिस्प्ले, इसमें एमोलेड डिस्प्ले नहीं मिलता है। तो जो रियलमी वॉच 2 प्रो है उसमें छोटे साइज का डिस्प्ले है, साथ में वो एमोलेड डिस्प्ले भी नहीं है। तो यहां पर रियलमी वॉच 2 प्रो थोड़ा पीछे रह जाता है। साथ में दोनों में ही SpO2 मॉनिटर, 24 आवर हार्ट रेट ट्रैकिंग, जायरोस्कोप सेंसर, एक्सेलेरोमीटर, स्लीप मॉनिटर मिलता है। यहां पर कोई डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगी। वहीं अगर बात की जाए जीपीएस की, तो नॉइस के कलरफिट अल्ट्रा 2 में कोई भी जीपीएस नहीं मिलता है। वहीं रियलमी वॉच 2 प्रो पे ध्यान दिया जाए तो इसमें मिलता है डुअल सैटेलाइट जीपीएस, यानी कि यहां पर रियलमी वॉच 2 प्रो में ये एक प्लस पॉइंट है कि इसमें डुअल सैटेलाइट जीपीएस दिया हुआ है, जिसका एक्यूरेसी बहुत ही अमेजिंग है। तो अगर आप कहीं बाहर जाते हैं, जीपीएस यूज करते हैं, तो इसमें आपको मिल जाएगा। वहीं नॉइस के कलरफिट अल्ट्रा 2 में जीपीएस मिसिंग है। एंड अगर प्रोटेक्शन की बात की जाए तो दोनों ही स्मार्ट वॉच IP68 वाटर रेसिस्टेंट है। तो अगर आप जिम वगैरह जाते हैं, वर्कआउट करते हैं, रनिंग करते हैं, तो हल्के वाटर स्प्लैश या फिर आपके स्वेट से इन स्मार्ट वॉचेस को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। एंड अगर बैटरी बैकअप की बात की जाए तो नॉइस के कलरफिट अल्ट्रा 2 में कंपनी क्लेम कर रही है 7 डेज का बैटरी बैकअप। वहीं रियलमी के वॉच 2 प्रो में कंपनी क्लेम कर रही है 14 डेज का बैटरी बैकअप। तो जो रियलमी वॉच 2 प्रो है उसमें आपको ज्यादा बैटरी बैकअप मिलने वाला है, ऑलमोस्ट डबल ही है। तो आपको अच्छा खासा बैटरी बैकअप रियलमी वॉच 2 प्रो में मिलेगा। साथ में अगर स्पोर्ट्स मोड की बात की जाए तो नॉइस के कलरफिट अल्ट्रा 2 में मिलता है 60+ स्पोर्ट्स मोड, वहीं रियलमी के वॉच 2 प्रो में मिलता है 90+ स्पोर्ट्स मोड। तो स्पोर्ट्स मोड रियलमी वाले में ज्यादा मिल रहा है। सो अब आ जाते हैं सबसे इंपॉर्टेंट इन दोनों स्मार्ट वॉच के प्राइसिंग के ऊपर। तो जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, नॉइस का कलरफिट अल्ट्रा 2 मिल रहा है 4499 रुपीज का, वहीं रियलमी का वॉच 2 प्रो मिल रहा है 4900 रुपीज का। लेकिन इन जैसे प्रोडक्ट का जो प्राइस होता है वो बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट करता रहता है, इसीलिए मैं इन दोनों स्मार्ट वॉच का बेस्ट वाला लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं। आप चाहें तो वहां से इन्हें डायरेक्टली परचेस कर सकते हैं। सो दोस्तों, अब ओवरऑल बात करते हैं कि दोनों में से कौन सा स्मार्ट वॉच आपको परचेस करना चाहिए। तो एक एक करके दोनों के प्रोज के ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं नॉइस के कलरफिट अल्ट्रा 2 के ऊपर। तो इसमें मिलता है एमोलेड डिस्प्ले, बिल्ड क्वालिटी इसका अच्छा है, स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है। साथ में इसका कॉस्ट जो है वो कम है। अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं उस टाइम पे इसका प्राइस कम है, हो सकता है बाद में दोनों का जो प्राइस है वो ऑलमोस्ट सेम हो जाए। साथ में अगर रियलमी वॉच 2 प्रो के प्रोस के बात की जाए तो इसमें मिलता है इनबिल्ट जीपीएस,
स्पोर्ट्स मोड ज्यादा दिया गया है। साथ में इसका जो बैटरी बैकअप है वो डबल है एज कंपेयर टू नॉइस कलरफिट अल्ट्रा 2। लेकिन अगर मेरे रिकमेंडेशन की बात की जाए तो एमोलेड डिस्प्ले की वजह से मैं इस नॉइज वाले स्मार्ट वॉच को परचेस करना आपको रिकमेंड करूंगा, क्योंकि जिस प्राइस पे ये अभी मिल रहा है उसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा, यानी कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। एंड इसका जो यूज करने का एक्सपीरियंस मिलने वाला है वो Realme Watch 2 Pro से अच्छा मिलने वाला है। तो दोनों में से कौन सा स्मार्ट वॉच आपको पसंद आया हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोनों स्मार्ट वॉच का बेस्ट बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक देखते रहिए प्रोडक्ट रिव्यू HD चैनल। थैंक यू, हैव ए नाइस डे। एंड दोस्तों हमारे वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट के लिए हमें इंस्टाग्राम एंड फेसबुक में फॉलो कर लीजिए, ताकि हमारे वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। थैंक यू।